प्यारे दर्शकों, वंडर्स ऑफ होम्योपैथी चैनल पर आपका स्वागत है। होम्योपैथी दवाओं द्वारा रोग निवारण कार्यक्रम आप अब देखेंगे। इस कार्यक्रम में आज हम जम्भाई या यौन के बारे में आपको बताएंगे। इस बीमारी को दूर करने के लिए होम्योपैथी में रक्सस 30 नाम की एक दवाई होती है, जिसकी 5 बूंद जीभ पर डालने से उसमें आराम आ जाता है। साथ ही बायोकेमिक में मैग्नीशिया फॉस्फोरिक नाम की दवाई होती है, जिसकी 5 गोली यदि जीभ पर डाल दें तो उससे भी आराम आ जाता है। कई लोग एक बार रस्टक्स और दूसरी बार मैग्नीशिया फास्ट भी दे सकते हैं, या 15 मिनट के अंतर से रस्टक्स या मैग्नीशिया फास्ट की 2 डोज दोहराने से बहुत जल्दी आराम हो जाता है। प्रोग्राम हमारा यहीं समाप्त होता है। कल हम और एक रोग और उसकी दवाओं के साथ फिर उपस्थित होंगे। धन्यवाद।